वेलकम स्टूडेंट्स एंड वेलकम टू द कोर्स ऑफ मस्टिन डिजाइन। टुडे वी आर गोइंग टू डू अ न्यूमेरिकल ऑन स्ट्रेस कंसंट्रेशन फैक्टर। दिस न्यूमेरिकल इज फ्रॉम आर एस खुरमी book, it is machine design book, and after doing the numerical you will able to do any problem related to stress concentration and notch sensitivity. Okay, so before I am going to read this numerical, I wish the student please read it before I read. I am giving you 30 seconds for this. Okay, now I am reading it for you. Find the maximum stress induced in the following cases, taking stress concentration into account. Question number one. A rectangular plate 60 mm into 10 mm with a hole 12. यहाँ पे hole 12 का मतलब a hole having 12 mm diameter as shown and subjected to a tensile load of 12 kN. Okay? एक सामने आपके डायग्राम दिख रहा है, उसी के बारे में बात हो रही है। द विड्थ ऑफ द प्लेट इज 60 mm एंड द डायमीटर ऑफ द होल इज 12 mm, थिकनेस इज 10 mm एंड द होल प्लेट इज सब्जेक्टेड टू अ टेंसाइल लोडिंग ऑफ 12 kN। ओके, एज वी कंटिन्यूसली saying to the student that just after reading question please write down given from the question. ठीक है, इससे क्या होता है, बार बार आपको क्वेश्चन पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ती है। एक बार क्वेश्चन पढ़िए और जो भी चीज़ गिवेन है उसको लिख लीजिए कॉपी पे, सॉल्यूशन में ही एक ब्लैक पेन से हेडिंग डालेंगे गिवन और वहाँ लिख लेंगे गिवन। तो जो टाइम वेस्ट होता है हमारा बार बार क्वेश्चन पढ़ के गिवन लिखने का, तो उससे हम लोग अपना टाइम बचा लेंगे और वो टाइम हम लोग अदर्स क्वेश्चन जो हैं उसमें लगा सकते हैं। ओके, नाउ लेट्स डिस्कस द अप्रोच दैट यू आर गोइंग टू यूज। मीन्स अप्रोच मीन्स हाउ यू आर गोइंग टू स्टार्ट दिस क्वेश्चन बाय यूजिंग अ टेक्निक, that is reverse engineering technique. That is not really reverse engineering technique, but you can got it from that technique. Okay, means
you have to start back calculation. Now you have to find out maximum stress induced, means sigma m, and you know that kt is equal to sigma m upon sigma naught, that is a normal stress value. Kt means stress concentration factor is equal to maximum stress upon sigma naught, and you have to find out sigma m. Okay, now for finding a sigma naught, you have to know kt and sigma naught. So how you are going to find it? You can find kt from data book, as we discussed earlier in the last video, that how to find stress concentration factor from the data book. ये हम लोग देखे थे, उसी की सहायता से हम लोग यहाँ पे स्ट्रेस कंसंट्रेशन निकालेंगे. वन थिंग मोर, हाउ यू आर गोइंग टू कैलकुलेट सिग्मा नॉट, मीन्स नॉमिनल स्ट्रेस वैल्यू. नॉमिनल स्ट्रेस वैल्यू कैसे पता करने वाले हैं वो कैसे डिस्कस करेंगे. सो एज we discuss in the last video, that is technique to find out stress concentration factor, you may notice that below the diagram, the area or the formula for area is given, means area under consideration. Okay, so for this you have to open data book. जिसके पास data book है वो data book open कर सकते हैं, RS कॉलोनी का भंडारी का भी, विवि भंडारी RS कॉलोनी का data book आप open करिए, और वहाँ से area पता कर सकते हैं. ठीक है, now I am going to start or discuss the solution of this problem. Now as we had already discussed that after reading, just after reading question, you have to write out the given that you get from the questions. Okay, that is B is equal to 60 millimeter, that is width of the plate. T is equal to thickness, that is 10 mm. D is equal to 12 millimeter. W is equal to 12 kilonewton. Is equal to 12 into 10 power 3 newton. ठीक है, इतना आपने कर लिया. Now the cross sectional area of the plate you can get from a data book, RS को मैं data book में नीचे दिया हुआ है, A is equal to B minus D into T. B, that is width, minus diameter of the hole, into T is the thickness. Now 60 minus 12 into 10 is equal to 480 millimeter square. You can check it by using your calculator. Now normal stress is equal to W upon A. W is their load, 12 into 10 power 3 upon area 480, that you recently get is equal to 25 newton per millimeter square, is equal to 25 MPa. Now the tension or the stress means your stress for finding out sigma naught is already over. You are getting normal stress, sigma naught value. Now your next step is to find out kt, means stress concentration factor. Okay, then how you are going to find it? Find out, you can find out
from data book. And as we earlier discussed in the last video, that is for plate having hole, you have to find out only D upon B ratio. D means diameter of the hole and B is width of the plate. Some other book you may see, B is denoted by W. Okay, so don't worry, see concept only, bother about concept, not about the notations. जो भी notation है उस पर ध्यान नहीं देंगे, जो concept है उस पर ध्यान देंगे हम लोग. So D upon B ratio is equal to L diameter is 12, B is 60, 12 upon 60 is equal to 0.2, is the D upon B ratio. So open your data book. If you have RS Khurmi, then RS Khurmi, and if you have VV Bhandari, then open your VV Bhandari. You can find out a plate having diameter, sorry, having hole. ठीक है, इतना आप देखेंगे प्लेट, उसमें होल है, वो वाला डायग्राम. और अगर RS Khurmi में यूज कर रहे हैं तो आप जाएंगे टेबल, टेबल में देखेंगे D upon B ratio 0.2 कहाँ पे है, उसके करस्पॉन्डिंग KT की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 2.5. ठीक है, KT के लिए 2.5 आ जाएगी. बट इफ यू आर यूजिंग VV Bhandari, इफ यू आर यूजिंग VV Bhandari, देन यू फाइंड आउट द ग्राफ, graphical method. In the graph you may see D upon B ratio as in x axis and KT on y axis. Y axis pe KT or D upon B ratio, x axis pe KT or y pe D upon B ratio, वहाँ पर दिख रहा होगा. ड्रॉ परपेंडिकुलर फ्रॉम द के टी वेल, जो डी अपॉन बी रेशियो 0.2 एंड इट कट ऑन द कर्व, द पॉइंट वेयर इट मीट विद द कर्व, ड्रॉ परपेंडिकुलर ऑन द वाई एक्सिस, देन यू विल फाइंड के टी इज इक्वल टू 2.5. तो मैक्सिमम से स्ट्रेस सिग्मा एम इज इक्वल टू के टी इंटू नॉर्मल स्ट्रेस. सो 2.5 इंटू 25 इज इक्वल 62.5 MPa. 62.5 MPa इज द मैक्सिमम स्ट्रेस फॉर द this case number 1. Okay, now discuss case number 2, that is a step shaft carrying a tensile load of 12 kN. Now bothered about case number 2, a step shaft having axial loading of 12 kN, the bigger diameter D is equal to 50 mm and the smaller diameter after from the fillet is 25 mm and the fillet having radius 5 mm. वहाँ पर 5 m लिखा हुआ है, प्लीज़ करेक्ट इट एंड राइट डाउन 5 mm. बुक की गलती है,
शायद, तो 5 मिलीमीटर उसको लिख लेंगे, ठीक है। नाउ द सेकंड केस, राइट डाउन गिवन, गिवन आप लोग लिख लीजिए पहले, देन एरिया ऑफ द क्रॉस सेक्शन दैट यू आर गोइंग टू कंसीडर इट। सो फ्रॉम द डाटा बुक ऑफ आरएस कुर में यू मे इजली फाउंड द एरिया विच यू आर गोइंग टू कंसीडर इट, दैट इज क्रॉस सेक्शन एरिया। सो ए इज इक्वल टू पाई बाई 4 डी स्क्वायर, सो पाई बाई 4 इंटू 25 के स्क्वायर 491 मिलीमीटर स्क्वायर। इज द एरिया, और यू कैन सी नॉमिनल एरिया, नॉमिनल एरिया भी इसको आप कह सकते हैं। नाउ नेक्स्ट स्टेप इज टू फाइंड आउट नॉमिनल स्ट्रेस। अगला काम हमारा क्या है, नॉमिनल स्ट्रेस पता करना। सो नॉमिनल स्ट्रेस इज नथिंग बट लोड अपॉन एरिया, लोड ऑलरेडी गिवन 12 × 10³ अपॉन 491 मीन्स 491 मिलीमीटर स्क्वायर एरिया, एंड यू आर गोइंग टू गेट 24.4 MPa इज द नॉमिनल स्ट्रेस, 24.4 MPa इज नॉमिनल स्ट्रेस। यू मे नोटिस दैट सिग्मा नॉट वैल्यू फॉर द बोथ केसेस इज अप्रॉक्सीमेटली सेम, लगभग लगभग बराबर है, ठीक है। सो इन दिस केस हाउ यू आर गोइंग टू फाइंड आउट KT, आवर फर्स्ट टेंशन इज ओवर, दैट इज KT वैल्यू इज ओवर, सॉरी यू आर कंप्लीटेड सिग्मा नॉट वैल्यू, मीन्स योर हाफ टेंस इज ओवर। नेक्स्ट टेंशन और नेक्स्ट यू आर गोइंग टू गेट, हाउ यू आर गोइंग टू गेट KT कैसे पता करेंगे, ये भी हम लोग लास्ट वीडियो में देखे थे। फ्रॉम द लास्ट वीडियो यू मे सी हाउ यू आर गोइंग टू गेट KT फॉर स्टेप शाफ्ट, स्टेप शाफ्ट के लिए KT की वैल्यू कैसे पता किया जाए वो हम लोग देखे थे। फर्स्ट थिंग इज टू फाइंड आउट रेशियो, दैट कैपिटल डी अपन स्मॉल डी रेशियो, कैपिटल डी अपन स्मॉल डी रेशियो, द रेशियो मैक्सिमम डायमीटर टू द मिनिमम डायमीटर इज इक्वल टू 50/25 इज इक्वल टू 2, ठीक है। तो कैपिटल डी अपन स्मॉल डी रेशियो यहाँ पे 2 आ गया। रेशियो ऑफ द फिलेट टू द मिनिमम डायमीटर इज R/D रेशियो, फिलेट का जो रेडियस है टू द मिनिमम डायमीटर दैट इज आफ्टर द फिलेट 25 इज इक्वल टू 0.2। नाउ ओपन योर डाटा बुक, इफ यू हैव RS कुर में ओपन इट, यू मे इजिली गेट बाय सीइंग द टू वैल्यू D/D R/D रेशियो, D/D रेशियो ऑन द योर लेफ्ट हैंड साइड एंड R/D रेशियो ऑन द अपर पोर्शन ऑफ द टेबल। ओके, यू हैव टू only see where is D/D is equal to 2 and where is R/D is 0.2, see it and match it, ठीक है। जहाँ पे match करेगा तो KT value 1.64 आएगी, 1.64 वो आप लोग डाटा टेबल से टेबल दे सकते हैं इन द केस ऑफ RS कुर में, बट इन द केस ऑफ वी भंडारी यू मे सी ग्राफ एज वी ऑल डिस्कस, एंड द ग्राफ बिटवीन R/D and KT value, okay, R/D is on x-axis and KT value on y-axis. So you may confuse where is D/D. D/D is a curvilinear, and draw a perpendicular from x-axis, that is R/D, from 0.2 and extend it
until you will cross it by d upon d 2 on the curve. d upon d जो कर्व पे है जब उसको कट करे वहाँ रुक जाएंगे. ड्रॉ परपेंडिकुलर टू द के टी, के टी पे जो परपेंडिकुलर उस पर ड्रॉ करेंगे, उस पर परपेंडिकुलर करेंगे, जो के टी की वैल्यू आएगी वो वैल्यू होगी जो इस क्वेश्चन में कंसिडर करने वाले हैं के टी, वो दैट इज 1.64. 1.64 हमारे लिए वैल्यू हो जाएगी. ठीक है, आई एम टेलिंग यू ईच एवरी टाइम प्लीज आइदर डाउनलोड डाटा बुक और आइदर परचेज इज फ्रॉम बुक शॉप, बिकॉज बिफोर एग्जामिनेशन और विदाउट सीइंग डाटा बुक यू कैन नॉट गोइंग टू पास अ सिंगल सॉरी पास द लास्ट एग्जामिनेशन. आखिरी एग्जामिनेशन हम लोग पास नहीं कर सकते जब तक हम लोग डाटा बुक ना देख कर सीख जाए. बच्चे क्या करते हैं एग्जाम से पहले, एग्जाम से एक हफ्ते दो हफ्ते पहले डाटा बुक खरीदते हैं और उसको देखना स्टार्ट करते हैं. वो रॉन्ग प्रोसेस है, गलत तरीका है, क्योंकि इट इज़ नॉट ओनली फॉर योर मेन एग्जाम बट ऑल्सो फॉर योर कंपटीशन एग्जाम और यू कैन से गेट एग्जामिनेशन ऑल्सो. गेट एग्जामिनेशन और कंपटीशन एग्जाम में भी ये आपके काम आएगा डाटा बुक देखना, क्योंकि एज इट इज जो वैल्यू रेगुलरली मेंटेन की जाती है, जो रेगुलरली हम लोग यूज़ करते हैं डाटा बुक का, वो क्वेश्चन हमारे गेट या कंप्रेशन पॉइंट ऑफ व्यू से एज इट इज आ जाते हैं. ठीक है, नाउ लेट्स फिनिश द क्वेश्चन फर्स्ट, देन वी विल डिस्कस अनदर थिंग. नाउ मैक्सिमम स्ट्रेस इक्वल टू के टी इंटू नॉमिनल स्ट्रेस, ये हम जानते हैं. सो के टी इक्वल 1.64 फ्रॉम द डाटा बुक इंटू 24.4 नॉमिनल स्ट्रेस दैट वी आर we had get got from the examination sorry the question. And now 40 MPa is the maximum stress for the second case. ठीक है, it is simple question, ये उतना hard question नहीं था. This question is only for the purpose that how you are going to use the data book. डाटा बुक कैसे यूज़ करने वाले हैं, बस वही इसमें हम लोग सीखे हैं. ठीक है, जो अगला क्वेश्चन होगा इन द नेक्स्ट वीडियो दैट विल बी द एक्सटेंशन ऑफ द क्वेश्चन, क्वेश्चन का एक्सटेंशन होगा. दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन यू मे गेट इन द एग्जामिनेशन. एग्जामिनेशन में हम लोग ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे. पहला वाला क्वेश्चन ओनली फॉर ट्रायल, ट्रायल के लिए था. दूसरा क्वेश्चन जो हम लोग करेंगे वो दिस इज एक्चुअली कमिंग इन द एग्जामिनेशन. ओके, नाउ आई होप यू अंडरस्टैंड हाउ टू सॉल्व दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन इन द एग्जामिनेशन एंड हाउ टू फाइंड आउट के टी वैल्यू. केटिक वैल्यू कैसे पता करते हैं ये भी आप लोग समझ गए होंगे अब. ठीक है, इफ़ यू आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड हाउ टू फाइंड केटिक वैल्यू प्लीज़ सी माय लास्ट वीडियो अपलोडेड एंड दिस इज अ स्पेशल वीडियो फॉर फाइंड आउट वैल्यू ऑफ केटी ओनली. ठीक है, सिर्फ और सिर्फ केटी पता करने के लिए ये वैल्यू ये वीडियो हम डाले थे लास्ट वाला. ठीक है, उसको देखेंगे तो आप लोग को और आराम समझ में आ जाएगा. ओके, इफ़ यू हैव एनी क्वेरी प्लीज़ राइट इन द कमेंट सेक्शन. ओके, कमेंट सेक्शन में लिखेंगे कि कोई क्वेरी हो. आई विल ट्राई टू
solve it in the comment section. But if you need, I will make a special video for that. Okay, be home, be safe, be healthy. Okay, that's all for now. Thank you.